ट्रे मैंने ली। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र है हम भी बिल्कुल ठीक हैं और अल्लाह पाक के फजल करम से आपकी दुआओं से सब अच्छा चल रहा है। आप सबकी दुआएं चाहिए। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा वॉच करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ये देखें जी, मोहम्मद हुसैन सो गया था, अब सोकर उठ चुका है और इधर ये लेटा हुआ है मेरी गोदी में। और ये अभी उठा है, सोकर सो गया था। ये अभी इधर जो है ना, बच्चे भी हमारे दोनों सो गए थे, तीनों ही सो गए थे बच्चे, लेकिन तीनों ही अब उठ चुके हैं। तो उधर शूज पहनाए जा रहे हैं बच्चों को। और ये देखे मोहम्मद हुसैन ये बहुत शरारती हो गया है, बहुत शरारती हो गया है ये। ठंड बहुत है। इशल पहनो कैप। चलो जी, आपने नहीं पहनी। तो आटा मैंने गूंद के इधर रख लिया हुआ है और इधर ले ली है मूली है। वैसे मैंने ली है एक ही अभी तो मैंने कहा 2 मूली ले लेते हैं, जितनी ज़रूरत हो उतनी। कद्दूकश मैंने ले लिया हुआ इधर, तो जितनी मुझे चाहिए होंगी मूली उतनी कश लेंगे। उसके अलावा फिर देखते हैं क्या करते हैं। अब मैंने बनाने हैं मूली के पराठे, क्योंकि आटा तो मैंने गूंद लिया हुआ है। तो बच्चे हमारे इधर खेल रहे हैं और चारपाई जो है ना, हमने ये इधर अंदर भी छाली हुई है। बच्चे उधर बैठे हुए हैं अपने पापा के पास। तो जो मूली मैंने जो है इधर कद्दूकश कर ली है सारी, तो जितनी मुझे चाहिए थी मैंने तो उतनी कद्दूकश की है। और ये है नमक, थोड़ा सा नमक लगा के ना इसको ऐसे रगड़ के अच्छी तरह से मल के इसको रख देती हूँ 5-10 मिनट के लिए। फिर इसका ना पानी निकलना शुरू हो जाता है। तो ये देखें, ये देखिए कितना पानी इसका जो है ना साइड पे जमा हो गया है। इसी तरह पानी निकलता रहेगा इसका। तो इसको 5 मिनट बाद जब दोबारा करूँगी ना और ज़्यादा निकलेगा। और फिर इसको अच्छी तरह से निचोड़ के फिर इसमें मसाले डालूंगी। 5-10 मिनट हो गए रखे हुए, तो मैंने कहा चलो अब ये कर लेते हैं, निचोड़ के ना ऐसे इसमें रखते हैं ताकि इसका जो पानी है वो निकल जाए। फिर इससे ना रोटी नहीं हमारी फटेगी। देखिए कितना पानी निकला है इसका। इसको भी इसी तरह निचोड़ लेते हैं। नमक इसमें लगाया था मैंने पानी निकालने के लिए, इसलिए इसमें नमक ना मैं अब थोड़ा सा ही डालूंगी, क्योंकि मैंने आटे में भी नमक डाला हुआ है। तो इधर मैंने ली है लाल मिर्ची पाउडर, सर्दियों में तो बस यही रह जाता है, ऐसी चीज़ें ही अच्छी लगती हैं। और कम मिकदार में खाएं तो हाजमा भी दुरुस्त रहता है। थोड़ा खा लें ताकि हजम हो जाए। और अब मैं लूँगी थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला, ये रहा। तो ऐसे है कि बच्चों के साथ साथ ना थोड़ा सा देखना पड़ता है कि बच्चों को भी जो चीज़ हजम हो जाए। थोड़ा थोड़ा सा खाते हैं वरना नहीं खाते, इसी वजह से। ये थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला और साथ में है ये हमारे पास चिकन पाउडर, बिल्कुल इतना सा, चौथाई हिस्सा। इसकी खुशबू जो है वो बहुत प्यारी होती है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इस वजह से। और दूसरा ऐसे है कि बच्चों के साथ साथ ना बंदा यही सोचता है कि हमारा काम भी जल्दी हो जाए और कम हो।
और वैसे भी सर्दियों में ऐसी चीज़ें ही अच्छी लगती हैं, थोड़ी थोड़ी सी खा लें तो पेट भर जाता है हमारा। इतना ज़्यादा नहीं खाया जाता सर्दियों में। मैंने लिया है अब ये हरा धनिया, साथ में ली हैं सब्ज मिर्चें, हरा धनिया मैं इधर धो रही हूँ क्योंकि ना इसके अंदर मिट्टी इतनी ज्यादा होती है, इस वजह से इसको धोना पड़ता है। जब इसका रेत मिट्टी इसके अंदर से निकलती है। इसकी मैंने डंडियां जो है वो मुकम्मल निकाल दी हैं, तो कोई कोई डंडी इसकी है, इस वजह से ना बारीक बारीक काट रही हूँ धनिया, ताकि इसका जो कलर है मूली के पराठे का वो भी अच्छा लगे और इसका फ्लेवर भी आए। बच्चे इतने ज्यादा शरारती हो गए हैं, ना बात सुनते हैं ना मानते हैं, बिल्कुल भी नहीं सुनते बात। तो ये भी मैं बारीक बारीक काट रही हूँ क्योंकि अगर मोटी काटूंगी ना तो मुंह में आते ही मुंह जल जाएगा। बच्चे भी तो खाते हैं ना। लोग पहले मैं लोगों को कहा करती थी कि रात को खाते हैं, रात को खाते हैं पराठे। तो अब कभी कभी खुद जब दिल करता है ना तो ये सोचती हूँ कि शायद अच्छे लगते हैं, इस वजह से लोग खाते होंगे। वैसे हम ऐसी चीज रात में बहुत कम बनाते हैं, हम दोपहर में ही ज्यादा बनाते हैं क्योंकि ऐसी चीजें ना हाजमा नहीं करती फिर। और ये इसने सारे टिश्यू फाड़ दिए हैं हसनैन। तो इधर जो है ना मैंने सारे मसाले ले लिए, मैं अब मैं इनको करती हूँ मिक्स अच्छे तरीके से। ये देखिए इधर अच्छी तरह इसको मिक्स कर लेती हूँ ना। हाँ जी, हसनैन बस जी बन गए हैं हमारे पराठे। और बच्चे भी जो है माशाल्लाह से हमारे खा रहे हैं, बच्चे भी खा रहे हैं। और आपने खा लिया? हाँ जी खा रहा हूँ। सही सही बने हैं? हाँ जी, क्योंकि मैंने मिर्च मसाले थोड़े से कम रखे थे बच्चों की वजह से ना, फिर बच्चे भी कहते हैं हमें भी दो। वैसे ये बनते भी अच्छे हैं और थोड़ा सा ना मिकदार में रहकर खाना चाहिए, थोड़ा थोड़ा सा खाएं तो हाजमा भी दुरुस्त रहता है। वरना ऐसे कुछ लोग ऐसे होते हैं चीज देख के ना उस चीज के पीछे पड़ जाते हैं। ईशल को तो शरारतें सूझ रही हैं, है ना? क्या खा लिया रोटी? पराठा, मूली वाला पराठा। तो चले जी, हमारे मूली वाले पराठे बन गए हैं। आ जाए जिस बहन भाई ने खाने हैं, मोस्ट वेलकम।
समझ में नहीं आ रहा था कि क्या बनाएं। तो इसी वजह से ना फिर हमने सोचा कि चलो 2-3 पराठे बनाते हैं, वही खा लेंगे। चलें। वैसे हम साथ बैठकर खाना खाते हैं, लेकिन आज मैंने सोचा कि आप गरम गरम पहले खा लें, तो फिर ठंडे हो जाते हैं, टेस्ट भी नहीं आता इसका, तो फिर फायदा। वैसे आज धुंध बहुत ज्यादा है, बाहर कुछ भी नजर नहीं आ रहा इस वक्त। पूरा दिन आज धूप भी नहीं निकली और बहुत ज्यादा जो है ना, बहुत ज्यादा धुंध है। कल के कपड़े डाले हुए हैं बच्चों के सूखने के लिए, अभी तक नहीं सूखे वो कपड़े। चलो चलो पाठा खा रही हो। कपड़े चेंज कर लिए हैं? हाँ जी, बस जरा वो कपड़े मेरे जरा वहाँ पे अलमारी में टांग दो तो। अच्छा जी। तो जी इधर साथ साथ बर्तनों की भी धुलाई कर दिया, अच्छे तरीके से सारे बर्तन धोए, इधर किचन की सफाई की और साथ में रखी है मैंने इधर चाय बनने के लिए, चाय बना रहे हैं हम। तो जो है ना, इधर बच्चों ने इतना ज्यादा देखे, हालांकि दिन में हमारे घर में 2 से 3 दफा सफाई होती है, फिर भी इतना कचरा है। और अभी भी मैं ये ना सारा साफ करके फिर लेटेंगे हम। तो ऐसे है कि खाना वगैरह हमने खा लिया है माशाल्लाह से, ऊपर से हम पियेंगे गर्मा गर्म चाय। और इसी के साथ चाहूंगी मैं आप सबसे इजाज़त। जो भी बैरूनी मुल्क से, इंदरूनी मुल्क से हमें देख रहे हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।